नमस्ते, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम सीखेंगे मैजिकल टी, जो आपके सर्दी और खांसी में बहुत लाभकारी साबित होगा। आप इसे दिन में 1 बार पिए, डॉक्टर के एडवाइस से आप 2 बार भी पी सकते हैं। चलिए अब हम इसे बनाते हैं। हम एक बर्तन में 3 कप पानी लेंगे और उसे उबालेंगे। पानी उबल गया है। अब हम इसमें कुछ तुलसी के पत्ते डाल देंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, कॉइन साइज अदरक, उसे हम क्रश कर लेंगे, और 2 लौंग डालेंगे। 15 मिनट इसे धीमी आंच में उबलने दें। 15 मिनट बाद हम गैस को बंद कर लेंगे और इसे स्ट्रेन कर लेंगे। हमने 3 कप पानी का यूज़ किया था, उबलने के बाद ये 2 कप हो गया है। इसे गर्म ही पिए, आपको ये आपकी सर्दी खांसी में ये ज़रूर राहत देगा। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। नमस्ते।